بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے سپیشل بندیاں نو نصیب ہوندی ہے اے جڑی تہجد دی نماز ہے اللہ پاک دی لاڈلی عبادت ہے تے رب دے لاڈلیاں نو نصیب ہوندی ہے اے تہجد دی نماز تیرے گناہاں دی معافی دا سبب ہے اے تہجد دی نماز حضرت جی تیریاں بیماریاں دی شفا ہے اے تہجد دی نماز تیرے پریشانیاں دا حل ہے تیری اولاد دی پریشانیاں دا حل ہے اگوں پیچھوں ترلے کردا پھردا ہے آپ جی دعا کر دیو آپ جی اللہ سامنے میرے لئی ہاتھ اٹھا دیو اولاد مانگ دیو کاروبار دی برکت مانگ دیو اوے لوکاں دے مولوی صاحب دے ولیاں دے اوراں دے ترلے کرنا ہے جدوں پچھلی رات ویلے میرا اللہ نچلے آسمان تے آ کے آوازاں لگا رہے آئے اوے بندیاں ہے کوئی بیمار میں شفا دواں ہے کوئی سوالی جڑا خالی چولی لے کے آیا ہے میں اللہ چولیاں پر کے دے دیاں گا ہے کوئی پریشان بندہ میں اللہ پریشانیاں مکا دیاں گا ہے کوئی سوالی میں اللہ خالی نہیں لٹاواں گا بکول سمسام رحمت اللہ علیہ اللہ آوازاں لا رہے نے یار کیسا منظر ہے بازار خالی ہوئے نا تے بندہ کوئی دکاندار انج دکان بار بازار چ لے آئے تے کئی لوگو آ جاؤ لٹ کے لے جاؤ آ جاؤ فری اندر ہی لے جاؤ آ جاؤ اج میں سارا کچھ سستا کر دیتا ہے آ جاؤ فری وچ لے جاؤ اوے پچھلی رات دا وقت ہوندا ہی جدوں تو رات تو موبائل استعمال کر کے رکھ کے سون لگنا ہے ادوں میرے اللہ عرشاں تو آواز لام دے نے اوئے نوجوان اوئے وی اوئے میرے آ بندیا اوئے مسلمان بندیا اوئے ایمان والے او اللہ آواز لا رہے نے اوئے آجا منگ لے جو کچھ جانا ہے میں رب تیرا کیوں شرما نہ آئے اوئے بوئے غیران دے کیوں جانا ہے پڑھو لا الہ الا اللہ تے اللہ آواز لام دینے او بندیا خالی خاتیاں میں جولی بھر دیواں تینو مال اولاد تے زر دیواں او تیری ہر مشکل کر حل دیواں پڑھو لا الہ الا اللہ اللہ آواز لگا رہے نے اوئے بندیا آ جا آ جا آ جا اوئے میری رحمت دا دریا وگدا دریا وی بے بہا وگدا اوئے میرے بوے آ کے بہ جاؤ اوئے در در تے تکے کھان والیا کدی اجمیر جان والیا کدی لاہور جان والیا کدی امام صاحب متھے ٹیکن والیا اے ویکھ رب دا در کھلائی رب آوازاں لگا رہے نے اوئے میرے بوے آ کے بہ جاؤ میریاں رحمتاں لٹ کے لے جاؤ اوئے تو منگے نا انسان نہیں میں عطا نہ کرا رغمان نہیں اوئے بندیا آ جا تے خضر جی مصطفیٰ علی سلام نو تنخائی دی عبادت بڑی پسند ہے ایتھے تے تنہا ہوئے نا جے فرض پڑے تنہائی چ تھا او گئی نماز چلو گل مک گئی نہیں
लोगा सामने कोई नफल नीत आए ते तसल्ली नाल पढ़दा है तनखाई ची जांदा तेरी इबादत भी मुख्तसर एदी दुआ भी मुख्तसर नान वीरा तनखाई ची राज राज के इबादत करे या कर राज राज के मंगे या कर जदों तू तनखाई ची जा के ताई ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फर्ज नमाज मस्जिदां च पढ़ो ते नफल अपने घरां विच पढ़ो यानी तनखाई विच पढ़ो अपने घर च नफल पढ़ो कब्रस्तान न बनाओ अपने घर इबादत कनिया करो नफलो नवाफल पढ़िया करो ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना लंबा कयाम कर दे मेरे आका पाक अर्शा तो कुरान आ गयो फरमाया या अयो खल मुजम्मिलू को मिलैला इल्ला कली थोड़ा क्याम कर लिया करो थोड़ा सो भी लिया करो आराम भी कर लिया करो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू तनखाई दी इबादत बड़ी पसंद है। आओ मैं अगली बात अर्ज कराऊ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू नमाज बड़ी पसंद है इन्नमा हुब्बिबा इलैया मिनत दुनिया सलासुन वज फरमाया तीन चीजा मैनू बड़िया पसंद ने उन्हां चो बड़ी आगम चीज जड़ी है जू इलात कुर्रातु आईनी फिसाला जू इलात कुर्रातु आईनी फिसाला ऐसे खाबियो मैनू नमाज बड़ी पसंद है ते नमाज नू अल्लाह ने मेरी अक्खां दी ठंडक बना दिता है नमाज नू अल्लाह ने मेरे दिल का चैन बना दिता है नमाज नू अल्लाह पाक ने मेरे दिल का करार बना दिता है नमाज नू अल्लाह पाक ने सलातु इमादुद्दीन बना दिता है नमाज मैनू बड़ी पसंद है ते नमाज नू अल्लाह पाक ने अपनी मुलाकात का जरिया बना दिता है यार कैसा मंजर होएगा जो एक आम इंसान रब सामने आके खड़ा हुंदा होएगा रब दे दरवाजे ते दस्तक दिंदा होएगा अल्लाहु अकबर दरवाजा खुल गया अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्शा तो आवाज आंदी होएगी हामिदानी अबदी हामिदानी अबदी ओए दुनिया ते बह के कल्ला तनखाई च नमाज पढ़े अल्लाह तनखाई च याद करे तू जमात नाल मौलवी पिछे नमाज पढ़े अल्लाह फरिश्तियां विच तेनू याद करे अल्लाह फिर एक एक जुमले का जवाब दे नमाज मुस्तफा अली सलाम नू बड़ी पसंद है इतना प्यार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज नाल कीता है मां जी आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा आलिमा फाजिला जाकिया मुज़किया तेरी ते मेरी मां आयशा फरमांदियां ने अचानक ही बांगा बिलाल अजान बुलंद कर देंदा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कोई गल कर रहे हुंदे ते दरमियान ची छड़ देंदे उसी वक्त मस्जिद ची चले जांदे तू घड़ियां वेखना है यार टाइम होएगा ते मस्जिद जावांगा यार कोई नहीं पांच मिनट रहिंदे ने चला जावांगा एंड ते रकत नगा के नाल मिल जाना है मुनाफिकीम दी साफे ची शामिल हो जाना है ना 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 वीरा इतनी पसंद है मेरे आका पाक नू नमाज मेरे आका रऊफुर रहीम बन के आए ने उम्मतिया गल नोट करके लै जा मुस्तफा नू पत्थर भी वजे आपने गुस्सा नहीं कीता लोग ताने भी मारे आपने गुस्सा नहीं कीता लोग मुजम्मम भी किया आपने गुस्सा नहीं कीता लोग नफरत कीतिया मेरे आका पाक ने प्यार कीता है भुखा बर्दाश्त करके भी गुस्सा नहीं कीता बदर ओगद अजाब सब कुछ कीता ते मेरे आका ने कराखत का इजहार नहीं फरमाया जितो मेरे आका पाक ने अपनी पसंदीदा नमाज दी गल कीती है ओए उम्मतियो इमाम लंबिया ने लान फरमाया है जितो अजान हो जाए ना अल्लाह अकबर दा पुकारा आ
जाए। उस वक्त अगर कोई बंदा अपने मकान दुकान छड़ के मस्जिद नहीं आउंदा, मुस्तफा अली सलाम फरमांदे ने मेरा दिल करता है मैं ऐसे बदबख्त घरां नूं अग्गां ला के जला के राख कर दिया। इतना प्यार मुस्तफा अली सलाम ने नमाज नाल कीता है। और इत्थे मैं दो तीन बात अर्ज कर देना यार, नमाज ते सी पढ़नी हुंदी है लेकिन एक दो मिनट की जल्दी के चक्कर च ना असी अपनी नमाज ही जाया कर बैठे हैं। आ जड़ी थाड़लो फाड़लो वाली नमाज है ना, है जी बाकी काम जल्दी ते रब दा काम क्यों हौली हौली, नहीं फजूलियात ने। और जेड़ा कोई बंदा आया मस्जिद च नमाज पढ़ी जल्दी जल्दी तेजी तेजी टूटी पुट्टी नमाज, कदी कयाम तोड़िया रकू दियां लत्तां बाहां तोड़िया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हदीस दी तर्जमा नी कर देना, नमाज थोड़ा जिहा उच्चे जांदी है अल्लाह इहदे मुंह ते मार देंदे ने। ऐसी नमाज दी अल्लाह पाक नूं कोई जरूरत नहीं जे कदी पढ़िया करना कुरान पाक, तेनू पता ही नहीं नमाज ते नाम ही सुकून दाए, तेनू पता नहीं नमाज ते नाम ही खुशुओ खजू दाए, तेनू पता नहीं नमाज ते नाम ही अल्लाह पाक नाल टेक के गल्ला करम दाए कि ते अल्लाह जी अलहम्दुलिल्लाह की रब्बिल आलमी, अल्लाह जी तुसी सारी कायनात ते माल खालको, कि ते बंदा कहिंदा है सुबहान रब्बी अल अजीम, अल्लाह जी तुहाडे तो अजीम कोई नहीं, सारी कायनात तो तुसी अजीम हो, किते बंदा कहिंदा है अल्लाह जी सुबहान रब्बी अल आला, तुसी सब तो आला जे, फिर बंदा टेक टेक के नबी पाक दे दरूद पाक पढ़दा है अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद, टेक के नमाज पढ़न दा ना नमाज, वे गौदर जी कुरान पढ़ना फरमाया कद अफलगल मोमिनून अल्लदीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन वल्लदीना हुम अनिल लगवी मुअरिज़ून, कामयाब हो गए ने ओ मोमन लोग, कामयाब हो गए ने ओ मुसलमान जेड़े अल्लदीना हुम फी सलाति खाशियूर, जिन्ना दिया नमाज़ा विच खुशुओ खुज़ूए। कल्ला नमाज़ी कामयाब नहीं भाई जान, तवज्जो, कल्ला नमाज़ी नहीं ओ नमाज़ी जदी नमाज़ च खुशुओ खुज़ू मौजूद है। मुस्तफा अली सलाम मस्जिद नबी च बैठे ने, आका बाग मस्जिद है ना, बुखारी पाक अंदर 6667 नंबर रवायत, नबी पाक ने मां जी आयशा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बड़ी प्यारी गदी से, नबी पाक हजरत अबू हुरैरा रवायत दे रावी ने, ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी च बैठे ने, एक आका दा यार आया है नुक्कर च आके नमाज पढ़ी, जान लगा कहिंदा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, वालेकुम सलाम, मुस्तफा अली सलाम ने फरमाया फरमाया इरजी फसल्ली फइल्ला कलम तो सल्ली, लौट जा दोबारा नमाज पढ़ना, फिर दूसरी बार आया फिर इन्हें आके सलाम क्या, मुस्तफा अली सलाम ने सलाम का जवाब दिता है, आका फरमांदे ने इरजे फसली वइल्ला कलम तो सली, तीसरी बार भी मंजर होया है, ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल दो जानू हो कि इन्हें तीन वरी नमाज पढ़ी है, ते आपने फरमाया पीछे मुड़ जा तू ते नमाज पढ़ी नहीं। किन्नी वरी पढ़ी है मुस्तफा अली सलाम ने की फरमाया तू नमाज नहीं पढ़ी, यानी एक हुंदा ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया होवे यार तेरी नमाज कमी है, नहीं आपने फरमाया तू नमाज, हालां उन्हें नमाज
लेकिन पता की चलिया ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल तो सानू हो के बह गया है। अल्लाह दे नबी जी मिन्नू ते एवें दी आउंदी है ते मैं पढ़ छड़िए। फरमाया नहीं नहीं ओए बैठ जाओ। तत्मा इन्ना जालिसल तत्मा इन्ना साजिदल इत्मीनान नाल कयाम कर इत्मीनान नाल रकू कर रुक जा प्यार नाल पढ़ना सुबह खान रबी अल अजीम प्यार नाल सजदा कर झुक जा अपने अजान नू अपनी जगह ते लैके आओ बड़े इत्मीनान नाल फिर पढ़ सुबह खान रबी अल आला प्यार नाल खुशू खजू नाल नमाज पढ़। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा ओ भाई जदी नमाज च खुशू खजू नहीं ओदी नमाज है वे जी दो तीन मिनट वाला काम है ना मुका दियो जी आंदे हो ते सोहनी नमाज पढ़ो इंज नमाज पढ़ता जिवें कोयलियां ते नहीं खड़ा इहनू अग लग जानी जिन्हें हौली नमाज पढ़ी नहीं नमाजां दा टाइम वधा दियो लंबी क्याम लंबे सजदे लंबियां ए तीन वरी कम अज कम है तुसी 11 वरी पढ़ो 15 वरी पढ़ो 21 वरी सुभान रब्बी अल अजीम पढ़ो सजदे च जाओ तुसी 21 मरतबा तुसी 31 मरतबा 99 दफा पढ़ो सुबहान रब्बी अल आला सुबहान रब्बी अल आला ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू नमाज पसंद ते खुशू खदू वाली आओ ना मैं बात अगे चलावा दराओ ते एक ना सियाबी आया ते आके अर्ज करदा सोहणिया कोई नसीहत कर दियो के मैं ना नमाज पढ़ा ते नमाज च खुशू खजू आ जाए नमाज च तसली आ जाए क्यों जी इंज दी कोई नसीहत होनी चाहिए ना कि नमाज बंदा टिक के पढ़न लग पे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओए आउण वाले आओ हाँ मैं जरूर तेनू नसीहत करांगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुला लिया ते मेरे आका पाक फरमांदे ने आउण वाले आओ इंज करना इदा कुमत फिसलाओ फसल्ली सलाता मुवद्दियन जितों भी नमाज पढ़े ना उस नमाज नू अपनी आख आखरी नमाज समझ के पढ़िया कर सल्ली सलात मुहद्दीन ए आखरी नमाज इस तो बाद मैनू नमाज नसीब नहीं होएगी आखरी नमाज समझ के पढ़ेगा तेरी नमाज च खुशू आ जाएगा तेरी नमाज च जड़ा है खुशू आ जाएगा अल्लाह का डर आ जाएगा नमाज अंदर रुखानियत आ जाएगी नमाज अंदर तमानियत आ जाएगी। आओ ना मैं अगली बात अर्ज कराऊं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू फजर दियां सुन्नतां बड़ियां ही पसंद फजर दियां मैं बड़ा अमीर हां किन्ने प्लाट 10 प्लाट ने मैं बड़ा अमीर हां मेरे कोलो 10 करोड़ है। आओ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गल मुकदी मुका दीती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वैसे ना मैं तिरमजी अंदर राती सही रवायत पढ़ी मैं होर हदीसा अपने मौजूदी तैयारी कर रहा सा ते ऐ अगे हदीस आ गई मैं बयान अगे भी कीती तिरमजी पाक अंदर मौजूद है हजरत अबू हुरैरा आखो रजी अल्लाह तआला रवायत दे रावी ने मैं ना हदीस पढ़ के राती बड़ा ही खुश होया मैं थकिया भी सा रहीमी यार खां तो लंबा 600-700 किलोमीटर सफर किया थकावट बड़ी सी लेकिन जो मैं हदीस पढ़ी तो थकावट ही लथ गई। मुस्तफा अली सलाम ने फरमाया जिहड़ा गरीब बंदा है ना अमीर बंदे तो कल क्यामत नू 500 साल पहले जन्नत च जाएगा। सारे ही अमीर बैठे हो ओ कोई तो कोई बोले ना ओए गरीब बंदा अमीर बंदे तो 500 साल पहले जन्नत दा वारस बन जाएगा। कहो सुभान अल्लाह ओ तू 50 साल दियां मौजां लुट अहीं 500 साल दियां मौजां लुटांगे पढ़ सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक ने मुल पा दिता तवज्जो तलब हां अमीरां दा ये ना हुण समझे कोई के यार मैं पैसा भी अल्लाह दी राह च देना ते मैं फिर जन्नत च बाद ओए जिहड़ा गनी है अल्लाह ने ओनू भी जन्नत दा वारस पहले ही बना देना है
मतलब जेड़ा पैसे ते सप नहीं बन के बहिंदा जिन्हों अल्लाह ने पैसा भी दिता है। यार एक मिसाल है, तेरी एक मरबा जमीन है, तू अज फोत हो गया तो की करना है? तेनू पता है कि तेरी कबर ते भी किसी ने आना है कि नहीं आना? वो मरबा जमीन तेरी कबर ते आया करेगी? जे जमीना है नहीं ना, पलाट है नहीं, छड़ दे, औलाद किथे जाएगी, ये वो वेच के ते रब दे घर बना दे, मस्जिदा बना दे, मदरसियां ते ला दे, जड़ा कोई दीन दा काम कर छड़, कोई किताबां तकसीम करवा दे, कुछ कर दीन वास्ते, जड़ा तेरे मरण तो बाद भी काम आउंदा रहे। अल्लाह की कसम ऐ हकीकत जे अदरजी नबी पाक सल्लल्लाह, मैं तो वादे हदीस च पढ़े है कि जेड़ा बंदा जोड़ी आंदा है ना, कल क्यामत उन्होंने अजदहा सप बन के इस माल ने तेरे पिछे भजना, तू कहना मेरा नहीं, उन्हें कहना इधर आ, वो ही प्लाट है जेड़ा मॉडल टाउन खरीद के आया, ए ओही प्लाट जेड़े जोड़ी होना ना रब की रात, गवांडी भुखा पिया मरदा ही, उधर प्लाट खरीदी आंदा ही, फलस्तीन अंदर मुसलमान मरते पे ने, शहीद हो रहे ने, पानी तो पिलक रहे ने, इनू अपनी खाण पीन की पई है प्लाट खरीदन की, उन्होंने भेज समान। और अलहम्दुलिल्लाह मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान ने फलस्तीनियां नाल प्यार कीता, मदद कीती है, आदमियों नवास्ते चीजा जा रही ने, खरीदो फरोखत नवास्ते जा रही है, मदद जा रही है, और इंशाल्लाह हर जगह ते सैलाब आया ते मरकजी जमीयत अहले हदीस ने पहुंच के मदद कीती है, जितने भी मुसलमान ते दुख तकलीफ आया है, जेड़ा मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान उस वक्त तो ना दुखियों के बाजू बने ने, आओ पातूर ना चली जाए, नबी पाक सल्लल्लाह वसल्लम नो आपनु फजर दियां सुनतां बड़ियां पसंद ने, मां जी आयशा रदी अल्लाह को ताला ना फरमांदियां ने, मुस्लिम पाक अंदर 1699 नंबर रवायत है, फरमाया उहुमा अहब्बु इलैया मिनत दुनिया जमीया, सारी दुनिया तो दे आता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेनू फजर दियां दो सुनतां पसंद ने, ओए दौलतां ते माण करन वालिया, ओए अपनी जायदादा ते माण करन वाले हो, कोठियां बंगले ते कारां ते हैलीकॉप्टर आओ, वजारतां सदारतां ते माण करन वाले हो, आ मैं हदीसे मुस्तफा पढ़ाओ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फजर दियां दो सुनता रकातल फजरी, मुस्लिम पाक अंदर 1688 नंबर नवायद, रकातल फजरी खैर मिन दुनिया व माफी फीगा, खैरम मिन दुनिया व माफीगा, ओए गूड़ियां नींदा सो के फजर दी नमाज भी दाया करन वालिया, ओए लंबियां नींदा सो के फजर दी नमाज भी दाया कर देन वालिया, खैरम मिन दुनिया व माफीगा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगो सारी कायनात दी दौलत एक पासे, सारी कायनात दे खजाने एक पासे, फजर दियां दो सुनता फर्ज नहीं दो सुनता, दुनिया व माफीगा, सारी दुनिया ते सारी दुनिया दे सारे खजाने नालों भी फजर दियां दो सुनता आला ने बेहतर ने। सिर्फ फजर दियां दो सुनता तू पढ़िया, समझ सारी दुनिया की वजारत तेरे हाथ च आ गई। दिन का आगाज कर ही रब की मुलाकात तो, अल्लाह खैरा लगा देगा। अल्लाह बात मैं मुख्तसर करांगा, फजर दियां सुनता ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम होर बड़ा पसंद, तेनू ते पसंद है ना कि यार कट्ठे ओ यार कोई गल सुना, वो भावे झूठ बना के सुनाए, जिहड़ा झूठ मार के हसान की कोशिश करदा ना उस बंदे जैसा शरीर और बदतर इंसान कोई नहीं। हदीसे मुस्तफा है, झूठ मारदा हसान वास्ते, अल्लाह दे बंदे तू उन्हू ते हसा छड़िया ही, अपना नामा अमाल बेड़ा गर्क कर लिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु दूसरियां कोलों कुरान सुनना बड़ा पसंद है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला
रवायत दे रावी ने एक दिन फरमांदे ने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे कोल आए ने ते मेनू बुखारी अंदर रवायत मौजूद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इकरा अलैया, ओ अब्दुल्ला मेनू कुरान पढ़ के सुना ना। हजरत अब्दुल्ला कहंदे ने अल्लाह दे नबी जी जेड़ा कुरान इकरा अलैका वा इकराउ अलैका वा अलैका अन उनजिला। नबी पाक जी कुरान ते तुहाडे ते आया है, नाजल ते तुहाडे ते होया है, ते पढ़ के मैं सुनावा। हां खां अब्दुल्ला, हां अब्दुल्ला, मेनू दूसरिया कोलो कुरान सुनना। वा इन्नी उहिब्बु अन असमाउ मिन गैरी फकरातु अलैही। मेनू दूसरिया कोलो कुरान सुनना बड़ा ही चंगा लगता है। अब्दुल्ला मेनू कुरान पढ़ के सुनाना। हजरत अब्दुल्ला कहंदे ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार किया ते मैं कुरान पढ़ना शुरू कर दिता। सूरा निसा दियां 40 आयतां मैं कुरान दी तिलावत कीतियां ने। जदों 40वीं 41वीं आयत ते पहुंचिया ना मैं पढ़िया।